डेयरी फार्मिंग में इस्तेमाल की जाने वाली 3 सबसे एडवांस मशीनें जो घंटों के कामों को मात्र कुछ ही मिनटों में कर देती है, तो आखिर वो कैसे, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, इस लिस्ट में पहले नंबर पर आता है मिल्किंग रोबोट मशीन, जो अकेले ही बिना किसी इंसान के रोज हजारों गायों का दूध निकाल देती है। जिसमें सबसे पहले यह मशीन वाइब्रेट होते हुए गायों के थनों के पास जाती है और फिर मशीन में लगे 4 पंप अपने आप ही थनों को पकड़कर दूध निकालना शुरू कर देती है। दूसरे नंबर पर आता है डेयरी फीडिंग मशीन, जो मशीन हर दिन कुछ ही मिनटों में हजारों गायों को चारा डालने का काम करती है और फिर फीड कटिंग मशीन से चारे को छोटे छोटे टुकड़ों में काट दिया जाता है। अब वही तीसरे नंबर पर आता है डंग स्क्रैपर मशीन, जो बड़े बड़े फार्म से गोबर को एकत्रित करके उसको बाहर निकालने का काम करती है।